अरे बताओ मैं कौन सा जानवर हूँ? जो सही बताएगा मैं अपने साथ घर ले जाऊंगा। अरे यह तो गाय है। अरे तुमने तो सही बताया। अब चलो मैं तुम्हें घर ले जाता हूँ। चलो अब तुम बताओ मैं कौन सा जानवर हूँ? अरे तुम तो एक कुत्ता हो। नहीं, तुम तो एक हाथी हो। अरे विराट कोहली, तुमने तो गलत बताया और धोनी तुमने सही बताया। अब चलो मैं तुम्हें जंगल से घर ले जाता हूँ। अरे विराट कोहली, मैं इस रास्ते से जाने वाली आखिरी जानवर हूँ। अगर तुमने सही नहीं बताया तो तुम जिंदगी भर यही भूखे प्यासे फंसे रह जाओगे। दोस्तों मेरी मदद करो, मुझे नहीं पता चल रहा है ये कौन सा जानवर है। प्लीज तुम सफेद कलर का बटन दबाकर लाइक करके कमेंट में बताओ कौन सा जानवर